मेरी खांसी, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा 100% रिकवर हो गया। ना मुझे हॉस्पिटल डिस्पेंसरी जाने की ज़रूरत पड़ी, ना मुझे कोई मेडिसिन लेने की ज़रूरत पड़ी। ज़रूरत पड़ी तो सिर्फ मिनिमम 1 घंटा ध्यान की, आनापानसति ध्यान। आत्मवंदन। मेरा नाम निशांत सेवकदास हुमने है। मेरा रहना त्रिमूर्ति नगर नागपुर में है, जो कि वर्धमान नगर सेंटर से अराउंड 16 किलोमीटर्स है। मेरे फ्रेंड मिस्टर अजय ने मुझे नवंबर 2021 में सेंटर के बारे में बताया। तब से मैं ध्यान रेगुलर कर रहा हूँ। थोड़ा उसके पहले का मैं बता देता हूँ। 2005-06 के दरम्यान मुझे खांसी की प्रॉब्लम हुई थी। पहले लगा कि रेगुलर खांसी है तो डॉक्टर के पास मेडिसिन से रिकवर हो जाएगी, लेकिन 2005-06 में जो खांसी हुई वो वैसी खांसी नहीं थी। सर्दी, खांसी, डॉक्टर ने बताया कि अस्थमैटिक ब्रोंकाइटिस है, जो कि कभी भी ठीक नहीं हो सकती। हर बार जब सीज़न चेंज होगा तो आपको मेडिसिन लेना पड़ेगा। ऐसा करते करते 2021 तक मैं कई सारी मेडिसिन से हज़ारों रुपए की मेडिसिन मैं खा चुका था। हर साल मुझे हज़ारों रुपए की मेडिसिन लगती थी। लिवोसिट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड नामक दवाई थी जो कि एलर्जी की थी, और कफ सिरप। हर बार नागपुर में जब भी सीज़न चेंज होता था तो मुझे ये मेडिसिन लेना पड़ता था। नागपुर का सीज़न तो आपको पता ही है कि दिन में भी 2-3 बार चेंज होता है। कहीं ना कहीं मुझे लग रहा था कि अगर मेडिसिन ये 100% रिकवर नहीं कर सकती तो ऐसी कुछ न कुछ होगा ज़रूर जो ये मेरी बीमारी 100% ठीक कर सकती है। क्या था मुझे पता नहीं। नवंबर 2021 से ध्यान करना जब से स्टार्ट किया तब से मैं कोई मेडिसिन नहीं लिया। मेरी खांसी, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा 100% रिकवर हो गया। ना मुझे हॉस्पिटल डिस्पेंसरी जाने की ज़रूरत पड़ी, ना मुझे कोई मेडिसिन लेने की ज़रूरत पड़ी। ज़रूरत पड़ी तो सिर्फ मिनिमम 1 घंटा ध्यान की, आनापानसति ध्यान। रेगुलरली मैं 1 या 2 घंटा ध्यान रेगुलरली हम करते हैं, और जब भी छुट्टी का समय मिला 3 से 4 घंटा भी सेंटर में आके आनापानसति ध्यान परफॉर्म करते हैं। तो ये मेरे फिज़िकल लाइफ में बहुत बड़ी उपलब्धि है कि मैं एक ऐसी बीमारी से उभर के आया जो एलोपैथी जगत में, मेडिसिन जगत में उन्होंने हाथ खड़े कर दिए थे कि आप इससे रिकवर 100% नहीं हो सकते, जो कि मेडिसिन रेगुलर लेने के बावजूद। उसके बाद मुझे लग रहा है कि कंटिन्यू मेडिटेशन से माइंड काफ़ी शार्पनेस लग रहा है। बॉडी भी पहले जो एक्सरसाइज करता था उससे कई गुना ज़्यादा मैं परफॉर्म कर रहा हूँ। तो ऐसे कई सारे अच्छे अनुभव आनापानसति ध्यान से जुड़ने के बाद आए। शुरुआत में ध्यान से जुड़ने के पहले डेफिनेटली मांसाहार लेते थे। नवंबर 2021 में ध्यान में जुड़ने के बावजूद मैं ये सोचा कि मैं ध्यान तो कंटिन्यू करूँगा, लेकिन मांसाहार मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं मांसाहार कंटिन्यू करते रहूँगा। ध्यान कंटिन्यू रहा,
तो जो मेरी सोच है उस सोच में ऑटोमेटिक बदलाव आ गया। मैंने डिसीजन लिया कि समय आ चुका है कि मुझे मांसाहार छोड़ना है और शाकाहार की तरफ मुड़ना है। जबकि एक समय मैं खुद सोचा था कि मैं ध्यान भी कंटिन्यू करूँगा और मांसाहार भी, लेकिन वैसा नहीं हुआ। ध्यान जैसे ही एंटर हुआ हमारी बॉडी के अंदर, हमारी सोल के अंदर, जो गलत चीज़ें हैं वो ऑटोमेटिक बॉडी छोड़ के दूर होने लगी। उस समय में भी सोचा था कि कम से कम अंडा तो मैं कंटिन्यू करूँगा, लेकिन 1 या 1.5 महीने के बाद वो भी डिसीजन लेना पड़ा कि अंडा भी मुझे छोड़ना है। और उसके बाद मैं पूरी तरह से शाकाहारी हो गया। पत्री सर से मेरी कभी मुलाकात तो नहीं हुई, लेकिन मैं पत्री सर के कई सारे वीडियोस, बुक्स मैं पढ़ा हूँ। सभी का सार सिर्फ 4 चीज़ों में सर ने बताया है कि शाकाहार, आनापानसति मेडिटेशन, बुक रीडिंग और सज्जन सांगत्य। इन्हीं 4 बातों से, यही 4 वो पॉइंट्स है जो हमारी फिजिकल और आध्यात्मिक लाइफ को आगे बढ़ाती है बहुत अच्छी तरीके से। शाकाहार का महत्व ध्यान में आने के बाद ऐसा पता चला कि जो एनिमल्स है उनको भी जीने का हक है। उनको हम मार के खा नहीं सकते। हमारे पास ऑलरेडी बहुत उपलब्ध है, सब्जियां है, फ्रूट्स है, दालें है, अनाज है। तो हम ये सब छोड़ के जानवरों को काट के क्यों खाए? ध्यान स्टार्ट करने के पहले जो मांसाहार चालू था, ध्यान में आने के बाद शाकाहार में बदलाव हो गया है। तो शाकाहार जो कंटिन्यू हो रहा है, एक तो ध्यान में आने के बाद हमारे ये पता चल गया है कि एनिमल्स के प्रति भी प्रेम भाव जागरूक हो गया है। उनको जीने का हक है। अगर हम किसी को ज़िंदगी दे नहीं सकते तो हमें मारने का भी हक नहीं है। ये हमें 100% समझ में आ चुका है ध्यान में आने के बाद। पत्री सर के मैं कुछ बुक्स पढ़ा हूँ, आत्मयोगी भव, शाकाहार जगत और भी बुक्स है। और मैं देखा हूँ कि जो भी बुक्स है पत्री सर की, मैक्सिमम बुक्स का जो सार है वो यही है कि हमें आनापानसति, पिरामिड ध्यान ये कंटिन्यू करना है, हमारे लाइफ में कंटिन्यू करना है। कम से कम 1 घंटा क्यों न हो, हमें शाकाहार को फॉलो करना है, हमें सज्जन सांगत्य करना है, हमें बुक रीडिंग करना है। यही बात बुक में बुक का सार है, जो भी मैं बुक पढ़ा हूँ। तो मैं पत्री सर का, नागपुर सेंटर का बहुत बहुत धन्यवाद, मैं ग्रेटिट्यूड महसूस करता हूँ उनके प्रति, जो इतना अच्छा सेंटर उपलब्ध कराया है। हर किसी को अपनी लाइफ में ध्यान करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे फिज़िकल और मेंटल लाइफ काफ़ी स्ट्रांग हो जाती है। आपके फिज़िकली जो भी गोल्स है उनमें ध्यान से बिल्कुल मदद मिलती है, बिल्कुल प्रेरणा मिलती है। चाहे एक्सरसाइज हो, चाहे ऑफिस का काम हो, चाहे घर का काम हो, चाहे खेल कूद हो, चाहे पढ़ाई हो, ध्यान से आप 2 गुना, 3 गुना, 4 गुना और कई गुना उसमें आगे बढ़ सकते हैं, जल्दी तेज़ी से बढ़ सकते हैं, बच्चे भी और बड़े भी। अगर मेंटल स्थिति का ज़ायदा करते हैं तो उसके लिए भी ध्यान बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप अपना मेंटल स्थिति को कई गुना ऊंचाई लेवल तक ले जा सकते हैं रेगुलरली आनापानसति ध्यान करके। तो सभी, मैं चाहूँगा कि आप सभी रेगुलरली कम से कम 1 घंटा ध्यान कीजिए। थैंक यू। PMC हिंदी बदले जीवन।